गाइज वेलकम टू द माय चैनल गाइज। आज एक 10 अल्टो है, जिसमें टोटल बॉडी से कुछ डिस्कल नॉइज आ रहा है सिटी का। तो आज इस पर मैं वीडियो बनाऊंगा कि आपको दिखाता हूं कि इसका नॉइज सॉर्ट आउट कैसा करने का। तो अभी मैं गाइज स्टार्ट करूंगा गाड़ी। तो गाइज ऐसा कुछ नॉइज आ रहा है, तो अभी मैं टोटल बॉडी लगाने वाला हूँ दूसरा। ये टोटल बॉडी लगा के देखूँगा ना। तो गाइज अभी ये बदली करूँगा मैं, कि दूसरा लाया हूँ निकाल के गाड़ी का, और ये गाड़ी में है, गाड़ी का है। तो अभी ये लगाने वाला हूँ मैं। तो गाइज अभी इसमें सिटी का जो नॉइज जनरेट हो रहा था, तो गाइज टोटल बॉडी भी रिप्लेस किया, तो नॉइज का कोई सोल्यूशन नहीं मिला। बट गाइज अभी मैं आपको दिखाता हूँ, ये जो इनटेक है, इनटेक का रिंग लीक था, उसकी वजह से सीटी मार रहा था। पर गाइज इंजन के अंदर कोई इशू नहीं था, सिर्फ सीटी का आवाज़ आ रहा था। इंजन का आरपीएम फ्लक्चुएट नहीं हो रहा था, कुछ भी नहीं हो रहा। इंजन का आइडल फायरिंग सब ओके था। तो गाइज कभी भी नोटिस करना कि अगर ऐसा कुछ सीटी का नॉइज जनरेट हो रहा है, तो इनटेक मैनिफोल्ड से एयर भी लीक हो सकता है या कोई पाइप लीक हो सकता है। कोई ज़रूरी नहीं है कि लीक रहेगा तो आरपीएम बढ़ेगा और फायरिंग बराबर नहीं रहेगा, इंजन स्लो फास्ट होगा, ऐसा कुछ नहीं है गाइज। मैं टोटल बॉडी भी दूसरा गाड़ी का डाला था, फिर भी कोई सोल्यूशन नहीं मिला। सीटी का नॉइज आ रहा था, लेकिन अब गाइज मैं आपको दिखाऊंगा इसका इनटेक का मैनिफोल्ड वापस क्लीन करके वही लगाया मैंने, और आपको दिखाऊंगा अभी नॉइज का सोल्यूशन मिल गया। तो अभी स्टार्ट करके गाइज आपको दिखाऊंगा। गाइज ये K10 अल्टो है। तो गाइज अभी मैं स्टार्ट करूंगा गाड़ी। तो गाइज अभी कुछ भी नॉइज नहीं आ रहा, एकदम स्मूथ चल रही है गाड़ी। इंजन का फायरिंग भी ओके है। और गाइज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, ताकि हमारा नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। और गाइज ऐसा मैं वीडियो बनाता रहूँ गाइज। तो गाइज अभी सब लगा के मैं इंजन स्टार्ट रखा हूँ, और रेस करके दिखाता हूँ किधर भी सीटी की आवाज़ नहीं आ रहा है।
तो गाइस किधर भी नोज नहीं आ रहा। तो गाइस थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग माय वीडियो। सब्सक्राइब चैनल को, दबा के बटन गाइस।